हूँ इमाद और आज हम बनाने वाले हैं वॉकी टॉकी। सामान गाइस लातों की भूत बातों से नहीं मानते। काटी वीडियो होगी गाइस। आपको वॉकी टॉकी बनाने के लिए 2 डिस्पोजल कप्स और 2 टूथपिक्स। आप कोई लकड़ी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप कोई से भी धागे का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने लिया है पतंग उड़ाने वाला धागा। गाइस बनाना स्टार्ट कर। सो गाइस ये हमने बना लिया है और देखिए सिंपल से स्टोर पिक ली और इसके अंदर कांटे लगा दी और इस वाले में भी वैसे ही करा है। अब इसकी टेस्टिंग की बारी है। गाइस हमने एक आदमी खड़ा कर दिया है वहाँ पर और वो उधर से बोलेगा तो आपको बात आएगी। देखिए सुनिए। गाइस आपको आवाज आई? गाइस आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक का बटन ठोकिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए।